أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير اور ہم نے سب سے قریبی آسمان کو سجا دیا ہے چراغوں سے یعنی زمین سے جو قریب ترین آسمان ہے پہلا آسمان اور ان چراغوں کو ہم نے بنا دیا ہے رجوم للشیاطین شیاطین جن جو ہیں وہ جو کوشش کرتے ہیں اس سے باہر نکل کر اور وہ چاہتے ہیں کہ کچھ خبریں جو ہیں وہ فرشتوں سے چرا کر لے آئیں تو ان کو کھدیڑنے کے لیے ان کو اوپر سنگ باری کے لیے ہم نے یہ میزائلز رکھے ہوئے ہیں وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ اور ان کے لیے ہم نے تیار کر رکھا ہے جلا دینے والا عذاب وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ اور جو لوگ اللہ کا اپنے رب کا کفر کریں چاہے وہ انسان ہو چاہے جنات ہوں ان کے لیے ہے عذاب جہنم جہنم کا عذاب وَبِئْسَ الْمَصِيرُ اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے اِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَهِيَ تَفُورُ جب وہ اس میں جھونکے جائیں گے تو سنیں گے کہ وہ دھار رہی ہوگی اچھل کود رہی ہوگی اس کا جوش و خروش ہوگا جو سورہ قاف میں ہم نے پڑھا تھا کہ ہم اس سے پوچھیں گے ہل امتلأتِ وَتَقُولُ هَلْ مِن مَزِيد وہ اور چاہے گی جیسے کوئی بھوکا بھیڑیا ہو یا بھوکا شیر ہو اور اس کے آگے کوئی شکار ڈالا جائے تو جس طریقے سے وہ اس پر غرا کر آئے گا تکاد و تمیز من الغیظ قریب ہوگا کہ وہ اپنے غصے سے پھٹ جائے کلما القی فیہا فوج جب کبھی بھی اس میں ایک فوج ڈالی جائے گی یعنی یہ کہ ایک قوم کے بعد دوسری دوسری کے بعد تیسری وہ تو ہو رہا ہے وہم یوزعون ان کے درجہ بندی کی جائے گی قوموں کا علیحدہ علیحدہ حساب ہوگا سَأَلَهُمْ خَزَنَتُهَا تو جو جہنم کے داروغا ہے وہ ان سے کہیں گے الم یاتکم نذیر کیا آپ کے پاس کوئی خبردار کرنے والے نہیں آیا قالوا بلا وہ کہیں گے آیا تھا کیوں نہیں قد جاءنا نذیر ہمارے پاس خبردار کرنے والا آیا فَكَذَّبْنَا ہم نے انہیں جھٹلا دیا تھا وَقُلْنَا مَا نَزَّلَ اللَّهُ مِن شَيْءٍ اور ہم نے کہا کوئی شے نہیں اتاری اللہ نے یہ تم خام خواہ کہہ رہے ہو گے تم پر کوئی قرآن اترا ہے یا تورات اتری ہے ان انتم الا فی ضلال کبیر ہم نے اس سے بھی بڑھ کر کہا کہ تم تو خود کسی گمراہی میں ہو کھلی گمراہی میں مبتلا ہو گئے ہو تمہیں کوئی آسیب آ گیا ہے یا کچھ اور ہو گیا ہے وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ أَوْ نَعْقِلُ اور انہوں نے کہا یا وہ کہیں گے کہ اگر ہم سنتے اور سوچتے غور کرتے عقل سے کام لیتے مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ تو ہم نہ ہوتے اس جہنم والوں میں سے فَاعْتَرَفُوا بِذَنْبِهِمْ پس انہوں نے اپنے اصل گناہ کا اعتراف کر لیا یہ بہت اہم مقام ہے اصل گناہ کیا تھا کہ ہم نے ان کی بات سنی نہیں سنی تو انسنی کر دی اس پر غور نہیں کیا اس لیے کہ ہم یہ آیت پڑھ چکے ہیں ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسؤولا اللہ نے تمہیں یہ فیکلٹیز دی ہیں تو اس لیے کہ استعمال کرو ہم نے بند کر کے رکھ چھوڑی ہے ہماری ریت ہے ہماری آبا و اجداد کی رسمیں ہیں ہماری برادری کے یہ رواج ہیں ہم اتنے عرصے سے ایک جماعت میں ہیں اس جماعت کا یہ چلن ہے جو بھی ہے اس فرقے میں ہے اس فرقے کا یہ معاملہ ہے یہ ساری چیزیں جو ہے کہ نہ سوچنا نہ غور کرنا نہ سننا فاعترفوا بذنبهم اصل گناہ یہ ہے ان کا فسوقا لاصحاب السعیر تو اب دفع ہو جائیں یہ دھکارے جائیں یہ لوگ کہ جو جہنمی ہیں اس کے برعکس ان الذین یخشون ربهم بالغیب وہ لوگ کہ جو اپنے رب سے ڈرتے رہے غیب میں لہم مغفرۃ واجر کبیر ان کے لیے مغفرت بھی ہے اور بہت بڑا اجر بھی ہے وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوِ اجْهَرُوا بِهِ اور دیکھو چاہے تم اپنے قول کو چھپا کر بیان کرو یا بلند آوازی سے بیان کرو اِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ وہ تو اس سے بھی واقف ہے جو تمہارے سینوں کے اندر مزمر ہے اور پنہا ہے أَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقَ بڑی اہم آیت ہے یہ وہ حصے ہیں قرآن کے یہ کہ جن کو اس طریقے سے ازبر ہونا چاہیے اگر بات کرنا چاہتے ہیں آپ دین کی وہ خدمت کرنا چاہتے ہیں کیا وہی نہ جانے گا جس نے پیدا کیا
एक ऐसी बात है कि जिसका कोई इनकार कर ही नहीं सकता। घड़ी बनाने वाले को तो मालूम है मैंने इसमें क्या क्या पुर्जे रखे हुए, मुझे नहीं मालूम। मैं इसका इस्तेमाल तो कर रहा हूं, मुझे बता दिया ये बटन दबा दें ये ऑन हो जाएगा, लेकिन ये कि जिसने बनाया है क्या उससे छुपी हुई कोई चीज है? अला यालम मन खलक वहू अल लतीफुल खबीर, और वो तो बहुत बारीक बीन है, हर शय की खबर रखता है। हुवल लज़ी जअला लकुम अल अर्ज़ ज़लूलन, उसी ने तुम्हारे लिए जमीन को बना दिया है पस्त, ताबे हुक्म, तुम्हारे कदमों में बिछी हुई है गरीब, जितना चाहो चाहते हो उसको तो रौंदते हो पामाल करते हो। फमशूफी बना के बहा, चलो फिरो इसके कंधों के माबेन, गोया कि ये भी कोई बहुत बड़ा हाथी हो उसके कंधों के माबेन इतनी जगह है चल फिर रहे हैं, जैसे चींटी किसी हाथी के कंधों के दरमियान चल रही हो तो वो तो समझती होगी कि फुटबॉल का मैच खेलने की जगह मुझे मिल गई है। तो यही हाल हमारा है, हम जिसे बहुत वसी समझते हैं क्या वो कुछ भी नहीं। फमशूफी बना के बहा व कुलू में रिस्क नहीं, और इसी के रिस्क में से खाओ पियो, इसी जमीन में से तुम्हारा रिस्क भी बरामद हो जाएगा। वइलैहिन नुशूर, ये याद रखो कि फिर अल्लाह ही की तरफ उठ जाना है, ये उठना है। आमिन तुम अनफिस समाया यक्सिफा बिकुम अल अर्ध फैदा हिया तबू, क्या तुम्हें कोई खौफ नहीं रहा, बिल्कुल तुम नचिंत हो गए हो उस आसमान वाले से जो आसमान में है कि वो कहीं तुम्हें जमीन में खसफ न कर दे, धसा न दे। फैजा ही तबूर, जबकि वो लर्जे जल्दला आए शक हो जाए और तुम चले जाओ। अम अमिन तुम अनफिस समाया यूसला अलैकुम हासिबा, क्या तुम्हें कोई डर नहीं रहा कि अल्लाह ताला जो है वो आसमान वाला तुम पर भेज दे कोई ऐसा झक्कड़ तेज आंधी जिसमें पत्थर चले आ रहे, जो बुलेट्स का काम करे और मिसाइल्स का काम करे। फसतालमून कैफ नज़ीर, फिर तुम्हें मालूम हो जाएगा कि मेरा खबरदार करना कैसा था, क्या उसका नतीजा था। वलकद कज़्ज़ब अल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, और यकीनन जो इनसे पहले थे उन्होंने भी झुटलाया था। फकैफ कान नकीर, तो कैसा हुआ मेरा उनको पकड़ना और मेरा अज़ाब। अब अलम यरो इला तैर फौकहुम, क्या ये देखते नहीं परिंदों को जो इनके ऊपर है। साफातिन व यक़बिज़्न, कभी उन्होंने अपने पर फैलाए होते हैं कभी उनको सुकेड़ लेते हैं। मा युमसिकुहुन इल्ला रहमान, नहीं रोके हुए उन्हें इस फजा के अंदर मगर रहमान। इन्नहु बिकुल्लि शयइन बसीर, यकीनन वो हर चीज को देख रहा है। यानी जो कानून तबी है जिसके तहत वो चल रहा है वो तो अल्लाह का बनाया हुआ है। अम्मन हादर नज़ी हुआ जुंदुल लकुम यंसुरकुम मिन दूनिर रहमान, भला वो कौन है जो तुम्हारा लश्कर बन जाए और तुम्हारी मदद करे रहमान के मुकाबले में। इनिल काफिरून इल्ला फी गुरूर, नहीं है ये काफिर मगर धोखे में आ गए बहकावे में आ गए। अम्मन हादर लजी यरज़ुकुकुम मिन अम्सका रिज़्क़ा, फिर भला कौन है वो जो तुम्हें रिस्क दे सके अगर अल्लाह अपने रिस्क के खजानों को रोक ले। बल लज्जू फी उतुबी मनफूर, नहीं ये लोग अपनी शरारत में और नफरत में बहुत आगे बढ़ गए। अफ़मन यमशी मुकिबन, ये आयत बहुत अहम है हिकमत कुरान के एतबार से फलसफे के एतबार से। अफ़मन यमशी मुकिबन अला वजह अहदा अम्मन यमशी सवीयन अला सिराति मुस्तकीम, दो इंसानों का तस्वुर करो, एक शख्स वो है कि जो औंधे मुंह पेट के बल घिसट रहा है, एक वो है जो सीधा खड़ा है सीधे रास्ते पर चल रहा है, कौन होगा ज्यादा हिदायत पर? इसमें नक्शा खींच दिया गया है, जो लोग हैवानी सतह पर जिंदगी बसर कर रहे हैं सिर्फ इंस्टिंक्ट्स की वजह से जिंदा है, पेट माशी जिद्दोजहद इसी के लिए जिंदा है घिसट रहे इसी में, वो उस औंधे पड़े हुए इंसान के मानी नहीं जिन्हें आगे का कुछ पता नहीं आगे कहां जाना है, वो तो उनका उनके इंस्टिंक्ट्स उन्हें चला रहे हैं, बिल्कुल एनिमल लेवल के ऊपर जिंदगी गुजार रहे हैं औंधे मुंह, उन्हें क्या नजर आएगा रास्ता कौन सा है किधर जाना है। एक शख्स खड़ा है सीधा, अपनी मंजिल उसने मुअय्यन कर ली है, ये बिल्कुल वही फलसफा है जो सूरह हज में आ चुका है। इंसान हकीकत में वही इंसान है जिसने अपना कोई आदर्श कोई नस्मुल ऐन कोई मकसद कोई आइडियल जिंदगी में मुकर्रर किया हो, जो शख्स बगैर किसी नस्मुल ऐन की जिंदगी गुजार रहा है ही इज एनिमल। गुलायक कल अनाम बनु मदल, हैवानात जो है ये चौपाए इनकी जिंदगी का कोई मकसद नहीं है, वो तो अल्लाह ने हमारे काम के लिए पैदा कर दिया, आप उन्हें काटों गोश्त खाएं और उनके चरणों से जूतियां बनाएं और जी रहे, वो खालिस इंस्टिंक्ट्स के ऊपर उनकी जिबिलतें हैं सिर्फ जिबिलत के तहत हैं। इंसान सिर्फ हैवान नहीं है, इसमें कुछ और है और उसके लिए कोई आइडियल ज़ौफ़ अत्तालिब वल मतलूब, जितना ऊंचा आइडियल होगा उतना ही ऊंचा इंसान जाएगा, लेकिन जिसका कोई सिरे से आइडियल नहीं वो निरा हैवान है। आखिर चौपाई भी तो इसी तरह चलते हैं ना।
अफमन यमशी मुकिबन अला वजह ही अहदा अमन यमशी सवीर अला सिरात मुस्तकीम, सीधा रास्ता और उसकी मंजिल मुअय्यन है, मुझे उधर जाना है। दुनिया में हमारी मंजिल इकामत दीन, हकीकत में जिंदगी की मंजिल आखरत, रजाए इलाही का हुसूल। कुल हुवल लज़ी अंशाकुम वजअल लकुम अस्समअ वल अबसारा वल अफ़ीदा, कह दीजिए वही है जिसने तुम्हें इंशा उठाना, तुम्हें बनाया बढ़ाया। वजअल लकुम अस्समअ वल अबसारा वल अफ़ीदा, तुम्हें कान दिए, आंखें दी और दिल दिए या अक्ल दी। आमतौर पर कुरान में समा पहले क्यों आता है और बसार बाद में क्यों आता है? इंसानी इल्म का जब आप जायजा लेंगे तो उसमें पहला हिस्सा होता है जो आप, जो पहली नस्लों ने इल्म हासिल किया हुआ है उसको आप अखज करते हैं अपनी समाज से। आप सुनते हैं, क्लास में लेक्चर हो रहा है, प्रोफेसर लेक्चर दे रहा है, जो कुछ हुआ है पहले वो आपने पिछली नस्लों का जो भी जखीरा मालूमात है वो जमा किया, अब आपने ऑब्जर्व किया, कुछ और मालूमात हासिल की, कुछ नई हकीकतें आप पर मुंतशिफ हुई और फिर आपने उसको जोड़ा, एक कदम आगे गए। इन द समअ वल बसर वल फुआद कुल उलाइका कानू मसूला, कलील मा तशकुरून, बहुत कम ही शुक्र है जो तुम करते हो। कुल हुवल लज़ी ज़रअकुम फिल अर्ज़ि व इलैहि तुहशरून, कह दीजिए उसी ने तुम्हें फैला दिया है जमीन में और उसी की तरफ तुम इकट्ठे कर दिए जाओगे, जमा कर दिए जाओगे। वह यकूलू ना मता हादल वादू इन कुंतु सादिकून, वो कहते कब होगा ये वादा, कब पूरा होगा, अगर तुम सच्चे हो तो बताओ। कुल इन्नमल इल्म इंदल्लाह, कह दीजिए कि इसका इल्म अल्लाह के पास है। आखिरत कब आएगी? वल्लाहु इंदहू इल्मुस्सा, अल्लाह ही के पास उसका इल्म है। व इन्नमा अना नज़ीरुम मुबीन, और मैं तो बस सिर्फ एक वाज़े और साफ साफ डरा देने वाला हूँ, इसके सिवा मेरी जिम्मेदारी कोई नहीं। फलम्मा रआहु ज़ुल्फतन, फिर जब वो देखेंगे उसको, करीब आ गई, सीयत वुजूहुल लज़ीना कफरू, तो इनके चेहरों के हुलिये बिगड़ जाएंगे, बुरे हो जाएंगे इनके चेहरे, इन काफिरों के। वकील हाज़ल लज़ी कुंतुम बिही तद्दऊन, और कहा जाएगा ये है वो जिसको तुम मुतालबा करते थे कि लाओ और ले आओ जल्दी से। कुल अरायतुम इन अहलकनी अल्लाहु व मन मअय्या व रहिमना फमन युजीरुल काफिरीना मिन अज़ाबिन अलीम, ए नबी इनसे कहिए देखो अगर मुझे मेरा अल्लाह हलाक कर दे या और जो मेरे साथ हैं उन सबको भी हलाक कर दे, या अल्लाह ताला हम पर रहम फरमाए, सवाल यह है कि तुम्हें कौन बचाएगा, काफिरों को कौन बचाएगा अज़ाब अलीम से। हमारा जो भी हो, हम नाकाम रह जाए, तुम्हारे नज़दीक नाकाम हो गए, हमारे नज़दीक तो कोई नाकामी है ही नहीं। हल तरब बसुना बिना इल्ला हिदल हुस्नैन, दो ही दो आला सूरतें हैं, उनमें से तीसरी को सूरत है ही नहीं। या हमारा रब हमें सबको जामे शहादत नोश करवा दे, कामयाबी कामयाबी, सबसे बड़ी कामयाबी तो यही है। और कामयाब होकर अगर वापस आ गए तो तुम भी कहोगे कामयाब हो। लेकिन तुम सोचो कि काफिरों को कौन बचाएगा दर्दनाक हिसाब से। कुल हुवर रहमान व आमन्ना बिही, कह दीजिए वो रहमान है, उस पर हम तो ईमान ला चुके हैं, वालेह तवक्कलना, और उसी पर हमारा तवक्कुल। नोट कर लीजिए ये सूरतें जो है बिल्कुल इब्तदाई जमाने की सूरतें हैं, अभी समझिए कि ये इब्तदाई रद्द कदा है, जिसकी आखिरी शक्लें वो हैं जो सूरह अनाम और सूरह आराफ और सूरह यूनुस और सूरह हूद में हम देखा है। फसतअलमून मन हुवा फी ज़लालिम मुबीन, तो अनकरीब तुम्हें मालूम हो जाएगा कि खुली गुमराही में कौन था, हम थे या तुम थे। कुल अरायतुम इन असबह माउकुम गौरन, जरा एक बात पर और गौर करो, अगर तुम्हारा ये पानी जो जमीन का है वो नीचे उतर जाए, कभी कभी एकदम बहुत जो है एक अलार्म हो जाता है कि पानी की सतह नीचे जा रही है, बारिशें कम हुई हैं, पानी की सतह नीचे जा रही है, कहाँ से लाएंगे पानी, वो तो फिर भी अभी एक हद तक ही नीचे जाती है, ये पानी और नीचे चला जाए। फमन यातीकुम मिन माइन माइन, कौन है वो जो लाएगा तुम्हारे पास वो पानी, साफ निथरा हुआ पानी। सूरतुल कलम, अब ये जो है सूरह मुल्क ये मुनफरिद है, जैसे सूरह काफ उस मजमूए में मुनफरिद थी, बाकी वो छह सूरतें जोड़ों की शक्ल में थी, यहां ये कि तीन सब ग्रुप्स आएंगे, एक मुनफरिद, दो जोड़ों, अब ये जोड़े वाली शक्ल है सूरतुल कलम, और फिर दूसरी सूरतुल हाक्का। हाक्का में आप देखेंगे कि अंबाउ रसुल वाली बात ज्यादा नुमाया होगी और इसमें उस तरह की कोई बात नहीं, लेकिन ये सूरह नून इस एतबार से बहुत अहम है कि इब्तदाई दावत का अंदाज जो मोहम्मद रसूलुल्लाह का है वो इसमें आया है। और एक ख्याल ये भी रखिए कि इसकी पहली सात आयात के बारे में ये ख्याल है बहुत से हजरात का, जिनमें मैं भी शामिल हूं, मैं उनसे मुत्तफिक हूं, कि ये दूसरी वही है जो हुजूर पर हुई है, इसलिए कि जो पहला जब आपने आके बताया मुझ पर वही आई है, फरिश्ता आया था, तो पहला तासुर जो लोगों का था
वो यही था कि मालूम होता कोई दिमागी तवादुन ठीक नहीं रहा, यहां कहीं कोई जिन आ गया है, आसेब आ गया। वो जिन्नात से वाकिफ थे, फरिश्तों से वाकिफ ही नहीं थे। तो कोई जिन है, कोई बदरू है, वो आकर उन पर सवार हो गई, अच्छे भले आदमी थे। तो एक हमदर्दाना अंदाज में भी कहा गया, और जो लोग मुखालिफिन थे, हर शख्स के होते हैं, उन्होंने उसको एक दूसरे अंदाज में भी बयान किया। इसका हुजूर पर फौरी तौर पर जो है, देखिए इब्तदाई तौर पर जब तजर्बा होता है तो उसका सदमा बहुत शदीद होता है। यही जो कल तक मेरे कदमों में अपनी निगाहें बिछा रहे थे, आज मुझे दीवाना कह रहे, यही लोग, मैं तो इनकी आंखों का तारा था। तो सदमा भी शदीद था। उस सदमे में ये आयतें उतरी हैं हुजूर की दिलजोई के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नून वल कलम वमा यस्तुरून, ये आखिरी और तीसरी सूरत है जो एक हर्फ से शुरू हुई है, नून से। सूरह काफ, सूरह साद हम पढ़ चुके हैं। कसम है कलम की और जो कुछ ये लिखते हैं, यानी जो भी इंसान का इल्मी जखीरा आज तक का है वो इस पर गवाह है। किस पर? मान तब नेमत रब्बे का भी मजनून, के मोहम्मद आप अपने रब के फजल करम से मजनून नहीं। भला मजनून ऐसे होते जिन्होंने कहा झक मारी, जिन्होंने कहा हिमाकत का सबूत दिया। ऐसी पाक और साफ जिंदगी, ऐसी तहारत वाली जिंदगी, पाकिजगी वाली जिंदगी, ऐसे बुलंद अखलाक, मान तब नेमत रब्बे का भी मजनून, आप इन लोगों के कहने का आप इतना असर न लीजिए, आप अपने रब के फजल करम से कोई मजनून नहीं है। वही नलक अजरन गैर ममनून, और यकीनन आपके लिए तो वो अजर है कि जो गैर मुनकते है, जिसका सिलसिला कभी खत्म ही नहीं होगा। वही नगल आला खुल्क अजीम, और आप तो है खुल्क अजीम के ऊपर फाइज है। मेराज इंसानियत पर तो हुजूर पहले ही फाइज थे। ये तो मेराज नबूवत और रिसालत है जो अब शुरू हो रही है। मेराज इंसानियत पर तो मोहम्मद रसूलुल्लाह अपने अखलाक, अपने किरदार, उसके एतबार से मेराज इंसानियत पर तो पहले से। इन नकल आला खुलुक अजीम, बड़े आला अखलाक और बड़े ऊंचे किरदार पर आप हैं। फसतुम सिरो वयुब सिरो, देखिए कैसे, जैसे कि कोई बड़ा छोटे को समझाता है, देखिए आप ऐसी फिक्र न करें, अनकरीब आप भी देख लेंगे और ये भी देख लेंगे, बिल्कुल खुल जाएगी बात। बेअय्यकुम अल-मफ्तून, कि आप दोनों में से कौन था कि जो फितने में मुब्तला हो गया था, मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह इब्न अब्दुल मुत्तलिब, या ये जो कह रहे हैं कि ये पागल हो गए, या इनको जुनून का आरजा हो गया, कौन बिचल गया था, कौन फितने में आ गया था। इन रब्बका हुवा आलमु बिमन दल्ला अन सबीलिही, यकीनन तेरा रब खूब जानता है कौन उसकी राह से भटक गए हैं। वह हुवा आलमु बिल मुहतदीन, और वो उनको भी जानता है जो हिदायत पर है। अल्लाह आप जो कुछ कर रहे हैं अल्लाह देख रहा है। ये सात आयात हैं कि जो बहुत से हजरात के नज़दीक दूसरी वही हैं जो मोहम्मद रसूलुल्लाह पर हुई है। इसके बाद जो आ रहा है ये एक बहुत अहम मजमून है। जाहिर बात है कि शुरू ही की और वही है जो जोड़ दी गई है यहां पर, सात सूरत बनाई गई है। फला तो तेल मुकज़्ज़िबीन वद्दू लौ तुदहिनु फयुदहिनून, ए नबी आप इन झुटलाने वालों की बातों पर ध्यान न दीजिएगा, इनके मशवरों के ऊपर तवज्जो न कीजिएगा, इनकी बातों में ना आ जाइएगा, ये तो चाहते हैं कि जरा से आप ढीले पड़े वो भी ढीले पड़ जाए। बातिल जो है, बातिल दुई पसंद है, हक ला शरीक है, शिरकत में आना है हक व बातिल न कर कबूल। बातिल तो हमेशा कंप्रोमाइज करना चाहता है हक के साथ, भाई कुछ मेरी मान लो कुछ मैं तुम्हारी मान लेता हूं। बातिल हमेशा चाहेगा कंप्रोमाइज करे, शुरू शुरू में निगेट करेगा, नफी करेगा, फिर देखेगा ये तो तगड़े हैं, जमे हुए हैं, फिर कंप्रोमाइज करेगा। लेकिन ए नबी इस दाम से बचिए, इस जाल से बचिए। फला तो तेल मुकज़्ज़िबीन वद्दू, वो चाहते हैं कि जरा आप ढीले पड़े, लौतुद हिनो, मुदाहनत इसी से बना है, मुदाहनत करना, आप जरा मुदाहनत से काम ले तो ये भी ढीले पड़ जाए। वला तुते कुल्ला हल्लाफी महीन, अब ये खास तौर पर बास यूं समझिए लोग थे, वलीद बिन मुगीरा भी, उसकी कबील के कुछ और लोग भी थे, हम ये नहीं कह सकते कि ये पर्टिकुलरली किसके बारे में है, ज्यादा ख्याल वलीद बिन मुगीरा के बारे में है। और ये बड़े सख्त अल्फाज अब आ रहे हैं, वला तुते कुल्ला हल्लाफी महीन, मत मानिए इसकी बात जो बहुत कस्में खाने वाला है लेकिन बहुत ही घटिया आदमी है। महीन जो आदमी घटिया होता है वो दर हकीकत फिर अपनी बात में वजन पैदा करता है, अपनी शख्सियत की का जो हल्कापन है उसको कंपनसेट करता है कस्में खा खा के। कुल हल्लाफ इन महीन, जो बहुत कस्में खा खा कर आपको अपने खलूस की और इखलास की और खैर खाही का यकीन दिलाता है लेकिन वो खुद नहायत बेकदर इंसान है। हम माजिम मशाइम बिन अमीन, रूदर रू ताने भी देता है और चुगलियां खाता फिरता है, चलता रहता है चुगलियों के साथ।
مَنَّاعٍ لِلْخَيْرِ مُعْتَدٍ أَثِيمٍ, خیر سے روکنے والا ہے, خود حد سے بڑھنے والا ہے, گناہگار ہے. اُطُلٍّ بَعْدَ ذَلِكَ ذَنِيمٍ, اجڑ ہے, گوار ہے, اور یہ کہ اس کے بعد بدنام بھی ہے. یہ بھی تھا لوگوں کے اندر مشہور کہ وہ ولد الزنا ہے. اَن كَانَ ذَا مَالٍ وَبَنِينَ, صرف اس گھمنڈ کی بنیاد پر کہ ہم نے اسے مال بھی دے رکھا ہے, مالدار ہے اور بیٹوں والا ہے. بیٹے تو کیسے کیسے اللہ نے دیے تھے, خالد بن ولید اسی کا بیٹا ہے نا, سیف بن سیوف اللہ, ولید بن مغیرہ. ان کان ذا مال و بنین, اذا تتلى علیہ آیاتنا قال اساطیر الاولین, جب اسے ہماری آیات پڑھ کے سنائی جاتی ہے کہتا ہے یہ تو سب پرانی باتیں چلی آ رہی ہیں, ڈھکوسلے ہیں, یہ انہی کے قصے ہیں, پرانی نقلیں ہیں ان کی. سنسبہ علی الخرطوم, ہم اس کی سونڈ پر مہر لگائیں گے. ناک کوئی بہت بڑی ہوگی اس کی نمایاں, پھکنا سی ہوگی, تو وہ سونڈ کا کہا گیا ہے. سنسبہ علی الخرطوم انا بلوناہم, اب یہ بڑی پیاری ایک تمثیل آ رہی ہے, تمثیل ہے یا واقعہ ہے. ایمان بالآخرہ کے لیے یہ بہت سہل, بہت عمدہ, بہت سلیس اور بہت عام فہم تمثیل ہے. انا بلوناہم کما بلونا اصحاب الجنہ, ہم نے انہیں آزمایا ہے. آپ پڑھ چکے ہیں نا, خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. تو طرح طرح کے امتحان ہوتے ہیں, کسی کو غربت کا امتحان ہے, کسی کو دولت مندی کا امتحان ہے. ہم نے انہیں آزمایا جیسے کہ اصحاب الجنہ ایک باغ والوں کو آزمایا تھا. اذ اقسموا لیصرمنھا مصبحین, جبکہ انہوں نے قسم کھائی کہ صبح صبح ہم اس کا پھل اتار لیں گے. باغ تیار ہے, آموں کا باغ ہے یا جو بھی باغ ہے, بالکل فصل تیار ہے, بس اب دیر نہیں کرنی ہے, صبح صبح جائیں گے. ولا یستثنون, انہوں نے انشاءاللہ نہیں کہا, پکا ارادہ کر لیا, بس جائیں گے. ایک باغ ہے ہمارا, بہرا رہا ہے, پھلوں سے لدا ہوا ہے, ہم نے سارا سامان کر لیا, رسیاں وسیاں سیڑھیاں ویڑیاں جو چاہیے سب فراہم کر لیا, بس صبح صبح جائیں گے. اب ظاہر بات ہے کہ پھر جو غفلت کی وجہ سے ان کے کردار کا ایک نقشہ ہے وہ کیا ہے. فطاف علیہ طائف من ربک وہم نائمون, ابھی وہ سوئے ہوئے ہی تھے کہ اس باغ کے اوپر تیرے رب کی طرف سے ایک پھرنے والا پھر گیا, کوئی بگولا آ گیا, ہوا کا کوئی آ گیا جس میں آگ تھی. فاحترقت, یہ ہم سورہ بقرہ میں پڑھ چکے ہیں, وہ سب جل کر راکھ ہو گیا. لیکن وہاں سب کچھ ہو چکا, انہیں پتہ نہیں, یہ اپنے گھروں سے چل رہے ہیں صبح صبح. یہ ہے انسان کا معاملہ کہ کٹ چکا ہوتا ہے, پتہ چاک ہو چکا ہوتا ہے, وہ اکڑ رہا ہوتا ہے ابھی, جسم کے اندر کینسر نے جڑیں جما لی ہیں اور اس کی کمر ابھی بھی اکڑی, وہ تو پتہ ہی نہیں کہ کینسر جو ہے جڑیں جما چکا ہے. وہ تو ابھی کبھی ڈائگنوز ہوگا تو کہیں گے کہ ارے یہ تو سب کا پورا کا پورے جسم میں پھیل چکا ہے. یہ غفلت رہتی ہے انسان میں. وہاں باغ اجڑ چکا, ان کا حال کیا ہے؟ فاصبحت کا سریم, وہ باغ کو ایسا ہو گیا جیسے پھل ول اتر ہی گیا اس کا. فتح ناد اور مصبحین, اب صبح صبح انہوں نے ایک دوسرے کو آوازیں دی, پکارا, انغدو علی حرثکم ان کنتم صارمین, ذرا جلدی سویرے چلو اپنے اس کھیت پر یا اپنے اس باغ پر اگر تم واقعتاً پھل توڑنا چاہتے ہو. فانطلقوا وهم يتخافتون, اب وہ چلے اور آپس میں چپکے چپکے یہ باتیں کر رہے تھے. اللہ يدخل النهر اليوم عليكم مسكين, دیکھو آج کوئی مسکین قریب نہ آنے پائے. یہ کون ہوتے ہیں بدماش؟ محنت ہم نے کی, باغ کی حفاظت ہم نے کی, ہم نے یہاں پر سارے جو ہیں وہ پاپڑ میلے, اور یہ آ جاتے ہیں کہ صاحب ہمارا بھی کوئی کچھ ہمیں بھی دیجیے, ہمیں بھی دیجیے. یہ اب ان کا کردار کی پستی کا معاملہ. جب آخرت سے دور ہوں گے تو یہ کردار کی پستی آ جائے گی. شاید الگ صبح اسی لیے گئے کسی کو پتہ ہی نہ چلے. لا يدخلن الحر اليوم عليكم مسكين, کوئی مسکین داخل نہ ہونے پائے. وغدا على حرد قادرين, یہ ہے تصویر لفظی, چلے بڑے اکڑتے ہوئے گویا کہ پوری طرح قادر ہیں, بس اب جائیں گے اور پھل اتار کے لے آئیں گے لپکتے ہوئے. فلما راوها قالوا انا لضالون, جب دیکھا باغ کو کہ ہم تو کوئی بھٹک کر آ گئے, کوئی راستہ بھول گئے, کہاں آ گئے, یہ باغ تو ہمارا نہیں ہے. بل نحن محروم, نہیں نہیں باغ تو وہی ہے, ہم محروم ہو گئے. قال اوسطهم الم اقل لكم لولا تسبحون, ان کے درمیانی کوئی ان میں سے تھا, کوئی نیک بھی ہوگا, جنہیں کہا دیکھو میں تم سے کہا نہیں کرتا تھا, تم اپنے رب کی تسبیح کیوں نہیں کرتے, اسے یاد کیوں نہیں کرتے, اس کا حق کیوں نہیں ادا کرتے. قالوا سبحان ربنا انا كنا ظالمين, ان کا واقعی آپ صحیح کہہ رہے ہیں, ہمارا رب پاک ہے, واقعی ہم ہی ظالم تھے. فاقبل بعضهم على بعض يتلاونون, اب وہ ایک دوسرے کو ملامت کرنے لگے, تم نے اصل میں ہمیں زیادہ غافل کیا, تم نے وہ روش اختیار کر لی تھی جسے ہم اور دور چلے گئے اللہ سے اور آخرت کی یاد سے.
قالوا يا ويلنا انا كنا طاغين, آخر کہا ہائے ہماری شامت, ہم تو واقعتاً سب کے سب ہی اپنے حدود سے تجاوز کرنے والے تھے. عسى ربنا يبدلنا خيرا منها, امید ہے ہمارا رب اس سے بہتر ہمیں دے دے گا, اگلے سال پھر جو فصل آئے گی ہم باغ کے اوپر محنت کریں گے وہ دے دے گا. انا الى ربنا راغبون, اب ہم پورے, اب دیکھیں رغبا الى ربنا راغبون, ہم راغب ہیں اپنے رب کی طرف, اب ہم توجہ کرتے ہیں, توبہ کرتے ہیں پوری طریقے سے, اب جو سارے حقوق اللہ کو ادا کریں گے. عسى ربنا يبدلنا خيرا منها انا الى ربنا راغبون, الى کے ساتھ رغبت یہ ہے, وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَنْ سَفِهَ نَفْسَهُ, یہ ہم پہلے پارے میں پڑھائے تھے. لفظ ایک ہے رغبت, الہ کے معنی کچھ اور ہے اور ان کے معنی کچھ اور ہو جائے, بالکل برعکس. اب جو اصل جملہ آیا ہے یہ ہے, جسے ہم جب کہانیاں پڑھتے تھے کہ یہ کہانی ہے, دس از دی مورل لیسن آف دس اسٹوری. مورل لیسن کیا ہے؟ کذالک العذاب ولعذاب الآخرۃ اکبر لو کانوا یعلمون, اس طرح آتا ہے عذاب, اور یہ تو بڑا چھوٹا سا عذاب ہے. دنیا میں محنتیں ضائع ہو گئیں ایک سال کی, اگلے سال توقع ہے کہ شاید دوبارہ توبہ کر لو, رجوع کر لو اور اللہ کا بھی حق ادا کرو, اللہ پوری تمہیں فصل دے دے. آخرت کے عذاب وہ ہے بہت بڑا, ایک دفعہ جب آنکھ کھلی گل کی تو موسم تھا خزاں کا, اور پھر واپس لوٹنے کا کوئی امکان نہیں, پھر توبہ کی کوئی شکل نہیں. کذالک العذاب ولعذاب الآخرۃ اکبر لو کانوا یعلمون, کاش کہ انہیں معلوم ہو. ان للمتقین عند ربهم جنات النعیم, اس کے برعکس جو اب متقی بندے ہیں ان کے لیے ان کے رب کے پاس نعمت والے باغات ہیں. افنجعل المسلمین کالمجرمین, کیا ہم اپنے فرما برداروں کو مجرموں کے برابر کر دیں گے؟ یعنی اگر باس بادل موت نہیں ہے تو پھر تو مجرم اور مسلم برابر ہو گئے. ایک نظم شاید آپ نے بھی پڑھی ہو, ڈیتھ دی لیولر, موت تو آ کر سب کو برابر کر دیتی ہے, چاہے کوئی محل میں رہتا تھا بہت اور وہ بڑے گدیلے نرم مخبلی اور خواہ کوئی چٹائی کے اوپر یا ننگی زمین کے اوپر کہیں سوتا تھا اینٹ اپنے سر کے نیچے رکھ کر, موت کے بعد تو سب کا ایک ہی حشر ہے, ڈیتھ دی لیولر. لیکن ڈیتھ دی لیولر اگر اخلاقی لیول پر بھی ہو تو بڑا ظلم ہے. افنجعل المسلمین کالمجرمین ما لکم کیف تحکم, تمہیں کیا ہو گیا, تمہاری بت ماری گئی ہے, کیسا حکم دے رہے ہو, کیسی رائے بنا رہے ہو؟ دنیا میں کوئی حکومت ہوتی ہے جو اپنے باغیوں کو اور وفاداروں کو برابر رکھے؟ افنجعل المسلمین کالمجرمین ما لکم کیف تحکمون ام لکم کتاب فیہ تدرسون, کیا تمہارے پاس کوئی کتاب ہے جس میں تم نے پڑھا ہو کہ کوئی آخرت واخرت نہیں ہے؟ ان لکم فیہ لما تخیرون, کہ تمہیں آخرت میں وہ سب کچھ مل جائے گا جو تم پسند کرو گے؟ ام لکم ایمانون علینا بالغ, کیا تم نے ہم سے کوئی قسم لے رکھی ہے جو ہمارے اوپر پوری اترنے والی ہو؟ الى یوم القیامہ, قیامت کے دن تک. ان لکم لما تحکمون, کہ تمہیں وہ سب کچھ مل جائے گا جو تم چاہو گے. سلہم ایہم بذلک زعیم, اے نبی ذرا ان سے پوچھئے کہ کون ہے کہ جو اس کی کا ذمہ لیتا ہو. ام لہم شرکا, کیا ان کے کوئی شریک ہے جو وہاں بچا لیں گے؟ فلیاتو بشرکائہ من کانوا صادقین, تو لائیں اپنے شریکوں کے اگر سچے ہیں. یوم یکشف عن ساق ویدعون الى السجود, جس دن کے پنڈلی کھولی جائے گی. آیات متشابہات, کوئی شان ہے میدان حشر کا, کوئی مرحلہ ہے جس میں اللہ کی کوئی تجلی ہے خاص جو ظاہر کی جائے گی, اور وہ بھی ایک چھلنی ہے لگانے کے لیے. جو دنیا میں صاحب ایمان تھے, نمازیں پڑھتے تھے, سجدے کرتے تھے, وہ فوراً اس تجلی کو دیکھتے ہی سجدے میں گر جائیں گے, اور جو دنیا میں اکڑے رہتے تھے ان کی گردنیں اکڑی رہتی تھیں, سجدے نہیں کرتے تھے, وہ چاہیں گے سجدہ کرنا کر نہیں سکیں گے, چھلنی لگ جائے گی. اب وہ تجلی کون سی؟ اللہ کی. یکشف عن ساقین, اللہ کی پنڈلی کھولی جائے گی. واللہ عالم. ویدعون الی السجود, اور پکارا جائے گا سجدہ کرو اللہ کو. فلا یستطیعون, یہ سجدہ نہیں کر سکیں گے. خاشیت ابصارہم, ان کی نگاہیں زمین میں گڑی رہ جائیں گی. ترحقہم ذلہ, ان کے چہروں پر سیاہی پھیل جائے گی. وقد کانوا یدعون الی السجود وہم سالمون, ان کو پکارا جاتا تھا سجدہ کرنے کے لیے اللہ کے سامنے, جبکہ یہ ثابت و سالم تھے, صحیح تھے, اس وقت یہ سجدہ نہیں کرتے تھے, آج کرنا چاہیں گے تو کرنے نہیں دیا جائے گا. فذرنی, اب یہ انداز دیکھ لی جو میں نے کہا تھا شروع کی صورتوں میں, تو اے نبی چھوڑیے مجھے, ومن یکذب بهذا الحدیث, جو اس قرآن کا اور جو آپ وہی پیش کر رہے ہیں جس کی تکذیب کر رہے ہیں, ذرا چھوڑیے مجھے اور ان کو, میں ان سے نبٹ لوں گا, ان کے بارے میں آپ زیادہ تشویش میں مبتلا نہ ہوں.
उनकी बातों से ज्यादा असर न ले, दिलगीर ना हो, दिल गिरफ्तार ना हो, रंजीदा ना हो। ज़रनी वमन युकज़्ज़िबु बिहाज़ल हदीस सनस्तदरिजुहुम मिन हैथु ला यालमून, हम उन्हें सहज सहज रफ्ता रफ्ता ले आएंगे जहां से कि उन्हें गुमान भी नहीं होगा। ये क्या इस्तिदराज कहलाता है? ये उलमा की जबान में ये जब चूंकि इस्तिलाहात में गुफ्तगू होती है, मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने क़याम पाकिस्तान के बारे में ये अल्फाज इस्तेमाल किए थे, हो सकता है ये इस्तिदराज हो। इस्तिदराज क्या होता है कि कोई शख्स गलतकार है, गलत रास्ते पर जा रहा है और कोई उसको अल्लाह ताला और नवाज देता है, वो समझता मैं तो बड़ा कामयाब हूँ, फिर और अपनी गलती के अंदर बढ़ता चला जा रहा है, बढ़ता चला जा रहा है, बढ़ता चला जा रहा है, फिर एक ही झटका होता है और अल्लाह काम ख़त्म करता है। इस्तिदराज है, दर्जा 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 ब दर्जा और उसकी रस्सी ढील देकर और उसे दुनिया में कामयाबियां देकर ताकि और खूब से बातिन पूरा जाहिर हो जाए और वो शरीर से शरीर तर अजाब का मुस्तहिक बन जाए, वो इस्तिदराज है। हम इन्हें दर्जा बरदर्जा इस्तिदराज इसके जरिए से ले आएंगे, मिन हैसु ला यालमून, जिसका इन्हें अंदाजा भी नहीं होगा। वह उमली लहूम, और मैं इनकी इनको ढील दूंगा, मोहलत दूंगा। इन कैदी मतीन, मेरी तजवीज़ मेरी चाल बहुत मजबूत है। जैसे मैंने बारहा मिसाल दी है कि अगर मछली के हलक में कांटा फंस गया तो अब वो शिकारी ढील दे रहा है, जाएगी कहां, कांटा तो लगा हुआ है। इसी तरीके से उमली लहूं, इन्ना कैदी मतीन, इसको मैं चूंकि कह बैठा हूं इसको तो मैं ज्यादा बयान कर दूं आपसे कि असल में 1946 में मौलाना मदनी रहमतुल्लाह अलैह चूंकि रमजान मुबारक हमेशा करते थे सिलहट में, सन 46 के रमजान में उन्होंने कह दिया था कि मलय आला में पाकिस्तान के क्याम का फैसला हो चुका है, इसलिए कि वो हम लैलतुल कद्र के अंदर फीहा युफरकु कुल्लु अम्रिन हकीम, तमाम मामला तय हो जाते, एक साल पहले तय हो चुका है, अगली साल के लैलतुल कद्र में पाकिस्तान कायम हो गया। लेकिन जाहिर बात है कि मौलाना मदनी क़याम पाकिस्तान के मुखालिफ थे, तो अब उनके कुछ अकीदतमंदों ने कहा कि अगर ये बात मलय आला का ये फैसला अगर आप पर मुनकशिफ हो गया है, कशफ हो गया है आपको, तो हम क्या कर रहे हैं, हम फिर मुखालफत क्यों कर रहे हैं? तो उन्होंने जवाब में यह कहा था कि यह मामला है तकवीनी, अल्लाह ने जो फैसला किया क्यों किया है ये हम नहीं जानते, हमें देखना है दुनिया में अपने मामलात को अपनी अकल से काम लेकर, इन समा वल बसरा वल फुआद कुल औलाए का कादान मसूला, हमें यह देखना है कि मुसलमानान हिंद के लिए कौन सी तजवीज़ बेहतर है, सही तर है, और हमें उस पर अमल करना है। तकवीनी मामला है, हो सकता है इस्तिदराज हो कि मुसलमानों में से कुछ लोगों ने जो गलत रविश इख्तियार की है अल्लाह और ढील देकर उनके लिए कोई बड़ा अजाब लाने वाला हो, और वाकया यह है कि एक बड़ा अजाब हम पर सन 71 में आ गया था, लेकिन कुछ पता नहीं दूसरा अजाब अफसर पर आया खड़ा हो। लेकिन उसका सबब मेरे नज़दीक क़याम पाकिस्तान नहीं है, बल्कि उसके बाद का जो हमने तर्ज अमल इख्तियार किया वो है। तो ये इस्तिदराज के हवाले से मैंने ये वजाहत कर दी। अम तसअलुहुम अजरन फहुम मिन मग़रमिन मुस्तक़ल, ये सूरह तूर में ये आयतें जो कि तू आ चुकी हैं, ए नबी क्या आप इनसे कोई उजरत तलब की है, आपने कोई आपने बिल तो नहीं बहुत बड़ा दे दिया इनको कि मैंने इतनी तुम्हें जो तबलीग की है तो ये मेरा बिल है। अम तसअलुहुम अजरन फहुम मिन मग़रमिन मुस्तक़ल, के उसके तावान तले दबे जा रहे हैं ये। अम इंदहुमुल ग़ैब फहुम यक्तुमून, या इनके पास गैब का इल्म है जिसे ये लिख रहे हूँ। फस्बिर लिहुक्म रब्बिक, ए नबी सब्र कीजिए, और यहां सब्र के बाद लाम है, ले हुक्म रब्बिक, इंतजार कीजिए अपने रब के हुक्म का। और यहां नोट कर लीजिए आगे आ रहा है हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का मामला, उनसे बस यही खता हुई थी कि अपनी कौम के कुफर और मुखालिफत और इनाद से गुस्से में भरकर, हबीयत हक का गुस्सा था, गैरत हक का गुस्सा था, अल्लाह से कोई गुस्सा नहीं था माज़ अल्लाह, ये कुछ मुतरजमीन उधर चले गए अल्लाह से नाराज होकर, ज़हाबा मुग़ाज़िब माज़ अल्लाह माज़ अल्लाह माज़ अल्लाह, उनकी बद किरदारी और उनकी मुखालफत से बद दिल होकर गुस्से में भरकर चले गए, इंतजार नहीं किया अल्लाह के हुक्म का। फसबिर ले हुक्म रब्बे का, अपने रब के हुक्म का इंतजार कीजिए। वला तकुन का साहिबिल हूत, और देखिए आप उस मछली वाले की तरह ना हो जाइएगा। इज़नादा वह हुआ मखज़ूम, जबकि उसने पुकारा, जबकि वो अपने गम को अपने अंदर ही अंदर पी रहा था, सदमे को, और जबकि वो उस मछली के पेट में, ला इलाहा इल्ला अंत सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिम, मैंने जुल्म किया, मैं ज्यादती पर हूं, लौला अंत तदारकहु निअमतुम मिन रब्बिही लनुबिज़ बिल अराए वहुआ मज़मूम,
अगर उसका हाथ ना पकड़ लिया होता, ना संभाल लिया होता उसे उसके रब के एक इनाम और एहसान ने, तो वो तो फेंक ही दिया गया था चटियल जमीन पर मजम्मत ज़दा। इसको मैं चाहता था कि आपको बता दूं कि असल में ये इलाका जो है बालबक का इलाका, और वो उससे ऊपर जो ये इराक और जो का जो शिमाली इलाका है वहाँ कहीं नैनवा का शहर है, वहाँ ये थे। और आजकल जो दरिया और फरात का मामला है वो तो छोटी नदियाँ रह गई हैं, उससे हो सकता है कि वो बड़े बहुत बड़े दरिया हों। और वहाँ से वो कश्ती में सवार होकर कहीं जा रहे थे कि किसी व्हेल मछली ने उन्हें उप निगल लिया। और ये दरिया गिरते हैं इसी जो ये गल्फ, पर्शियन गल्फ है या गल्फ अरबिक गल्फ है, जो भी आप कहें उसे, खलीजुल अरबी या पर्शियन गल्फ। और वहाँ से होकर ये मकरान के साहिल के करीब तक वो मछली ले आई है और यहाँ उसने उलट दिया अल्लाह के हुक्म से। तो वो जो मैं बता चुका हूँ आपको अहमदुद्दीन मारहरवी के हवाले से, गीन यकतीन का दरख्त अल्लाह ने वहाँ उगा दिया, वो सारा काम वो नेमत है। लौला अन तदारकहु नेमतुन मिन रब्बिही लनुबिज़ बिलअराई वहुव मज़मूम फजतबाहु रब्बुहु फजअलहु मिन सालिहीन। तो उसके रब ने फिर उसको नवाज दिया, पसंद कर लिया और उसे फिर सालिहीन में से कर दिया। वही यकादु लज़ीना कफरू, यहाँ पर ये नोट कर लीजिए कि यूनस इब्न मत्ती ये जो है इनके बारे में हुजूर ने फरमाया मुझे इन पर भी फजीलत मत दो, और हम जो हैं वो सारा जो है जोर इस पर सर्व कर देते हैं, वो अफजल हैं लेकिन हाजत मशाता नहीं सूरत दिल आराम रहा, उनकी कोई जरूरत नहीं है, दुनिया जानती है, आज पूरी दुनिया मान रही है। अगर माइकल हार्ट कह रहा है ऑन टॉप ऑफ द लिस्ट ए सिलेक्शन एंड ग्रेडेशन ऑफ द 100 मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पर्सनैलिटीज ऑफ द वर्ल्ड ह्यूमन हिस्ट्री एंड पुटिंग मोहम्मद ऑन टॉप, तो जादू वो जो सच कर बोलेगा खुद बोलेगा। इन अकादुल लजीन कफरू लयुज़लिकूनक बिअबसारिहिम लम्मा समिउ ज़िक्र व यकूलून इन्नहु लमजनून। इस सूरत का इब्तिदाई और सूरत की इंतहा यहां पे आकर जुड़ गई है। और ये भी समझ में आ गया नून से क्यों शुरू हुआ ये, नून कहते हैं मछली को, ज़न्नून इज़्ज़हबा मुग़ाज़िबन, मछली ही का मामला हजरत मछली वाले की बात पर सूरत खत्म हो रही है। और ये लोग तो तुले हुए इस पर है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लयुज़लिकूनक बिअबसारिहिम, के गाप को वो फिसला देंगे, आपके कदमों में तज़लज़ुल पैदा कर देंगे अपनी निगाहों से घूर कर। लम्मा समिउ ज़िक्र, जब ये सुनते हैं, जब आप अल्लाह का कलाम इन्हें सुनाते हैं तो ऐसे घूरते हैं। और ये भी आता है कि इसके लिए बाकायदा उन्होंने ये आमिलीन जो होते हैं, जो अपनी वो जो कुव्वत इरादी को मुश्तमल कर लेते हैं अपनी आंखों में, बस करते हैं उसकी एक्सरसाइजेस हैं कि फिर वो किसी को देखते हैं तो वो आंखों की ताब नहीं ला सकता, उनके कोई शख्स आंखें चार नहीं कर सकता उनसे, तो उनको भी बुलाकर जो है बाकायदा हुजूर के ऊपर उनकी जो है वो कोशिश की गई कि उसी के जरिए से हुजूर, असल बात तो ये थी कि हुजूर की जो कुव्वत इरादी है उसे किसी तरह किल कर दिया जाए, कि वो छोड़ बैठे इस काम को, बस उसके लिए सारे हरबे उन्होंने आजमाए। वही यकादुल लज़ीना कफरू लयुज़लिकूनक बिअबसारिहिम लम्मा समिउ ज़िक्र व यकूलून इन्नहु लमजनून वमा हुआ इल्ला ज़िक्रुल लिल आलमीन, और नहीं है वो, हुआ कुरान के लिए भी और हुजूर के लिए भी, ये तो एक नसीहत है, याद दहानी है। हुजूर अपनी ज़ात में भी तो याद दहानी है, अपनी ज़ात में कुरान मुजस्सम है, जैसे कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया काना खुलकुल कुरान सूरतुल हाक़्क़ा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब ये दूसरा जोड़ा है इस सूरत के साथ, अलहाक वो हकीकत बन जाने वाली शय, वो सच हो जाने वाली बात, हक वाकई हो जाने वाली बात, अलहाक मलहाक क्या है वो हक हो जाने वाली बात, वाकई होने वाली बात, वमा अदराक मलहाक, और तुमने क्या समझा क्या है वो अलहाक। कज़्ज़बत समूद व आद बिलकारिया, आद और समूद दोनों कौमों ने कारिया को झुटलाया। अब देखिए कारिया इसी अंदाज में वो सूरत शुरू होगी, अलकारिया मल कारिया व माजरा का मल कारिया, अलहाक्का मल हाक्का व माजरा का मल हाक्का। कारिया कहते खड़खड़ाने वाली, उन्होंने भी झुटलाया था उस हाक्का को और कारिया को, यानी कयामत को। फम्मा समूद फौहले को भी तागिया, तो समूद तो हलाक कर दिए गए उछाल कर, या कोई भी शेख जो हद से गुजर जाए, चाहे वो हवा हो कोई झक्कड़ हो। वह अम्मा आदुन फाउलकू बरीहिन सरसरीन आतिया, जो कौन आद थी उन्हें हलाक कर दिया गया एक बड़ी ही तेज झक्कड़ वाली आंधी से,
سخرها عليهم سبع ليال, جو طور پر مسخر کر دی گئی, مسلط کر دی گئی, سات راتیں, و ثمانية ایام حسوما, اور آٹھ دن مسلسل مسلسل. فتر القوم فيها صرعا, تو تم دیکھو قوم کو اس میں کہ جب جیسے پچھاڑے ہوئے پڑے ہیں, کانہم اعجاز نخل خاویا, جیسے کہ کھجور کے تنے ہوں کھوکھلے. تھے بھی بڑی قداور قوم تھی یہ عاد کی, جو ہے اس طرح پڑے ہوئے تھے میدان کے اندر جیسے کھجوروں کے تنے پڑے ہوئے. فہل ترا لہم من باقیہ, تو تم کو دیکھتے ہو ان میں سے کسی کا نام و نشان بچا ہے, کوئی ہے باقی؟ بجا فرعون ومن قبلہ والمتفقات بالقاطعہ, اسی طرح فرعون بھی اور جو اس سے پہلے تھے, اور وہ بستیاں جو الٹ دی گئی تھی جن کی طرف کی حضرت لوط بھیجے گئے تھے, انہوں نے بھی اپنی خطاؤں کا معاملہ کیا, خطا کاری کی روش اختیار کی. فعصوا رسول ربہم, تو انہوں نے نافرمانی کی اپنے رب کے رسول کی. فاخذہم اخذۃ الرابیہ, تو ان کو آ پکڑا ایک ایسی پکڑ نے جس کی شدت بڑھتی چلی گئی. انا لما تغل ماؤ, اور دیکھو جب وہ نوح کے زمانے میں جب پانی جو ہے طغیانی پر آیا تھا, حملناکم فی الجاریہ, ہم نے تمہیں سوار کرا لیا تھا ایک چلنے والی کشتی میں, یعنی پوری نوع انسانی اس میں سوار تھی اس وقت, وہ تین بیٹے ہی تھے نا انہیں کے, تو آگے ان سے چلنا ہے پورا جو ہے نوع انسانی جو اس وقت ہے. حملناکم, ہم نے تمہیں اٹھایا تھا اس وقت. لِنَجْعَلَهَا لَكُمْ تَذْكِرَةً, تاکہ ہم اس کو تمہارے لیے ایک یاد دہانی بنا دیں. وَتَعِيَهَا أُذُنٌ وَاعِيَةٌ, اور یہ کہ وہ کان جو حفاظت کرنے والے ہیں اس کو پوری حفاظت کے ساتھ رکھیں, ان خبروں کو یاد رکھیں. اب یہ ہو گیا تذکیر بے ایام اللہ, ایام اللہ ہی میں تذکیر جو ہے وہ آخرت کی بھی ہے, وہ بھی ایک وقت کا ایک سرا وہ بھی ہے. فَإِذَا نُفِقَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ, تو جب سور میں پھونکا جائے گا یک بارگی بہت زور سے. وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً, اور جب اٹھا کر زمین کو اور پہاڑوں کو اور پٹک دیا جائے گا جیسے کہ پٹکا جاتا ہے, اور اس میں ایک ترجمہ یہ بھی کیا گیا دکت الواحدہ کہ اس کو ریزہ ریزہ کر دیا جائے گا پہاڑوں کو. فَيَوْمَئِذٍ وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ, اس روز وہ واقعہ ہو جائے گا. وَانشَقَّتِ السَّمَاءُ, اور پھر آسمان پھٹے گا. فَهِيَ يَوْمَئِذٍ وَاحِيَةٌ, ایسے لگے گا جیسے پھرپھرا سا ہے, بھربھرا سا بالکل بودا. وَالْمَلَكُ عَلَىٰ أَرْجَائِهَا, اور جہاں وہ شگاف آسمان میں ہوگا اس کے کناروں کے اوپر فرشتے ہوں گے. وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ, اور پھر اس دن تیرے رب کے عرش کو اٹھائے ہوئے ہوں گے آٹھ فرشتے. يَوْمَئِذٍ تُعْرَضُونَ, اس روز تمہاری پیشی ہوگی. لا تخفى منكم خافية, کوئی شے بھی تمہاری مخفی سے مخفی بھی اس روز چھپی ہوئی نہیں رہے گی. فاما من اوتی کتابہ بیمینہ, تو وہ شخص کہ جس کو کتاب اس کا اعمال نامہ دیا جائے گا اس کے داہنے ہاتھ میں. فیقول ہاؤ مقرؤ کتابیہ, وہ کہیں گے آؤ دیکھو پڑھو میرا اعمال نامہ کتنا اچھا ہے. انی ظننت انی ملاق حسابی, اللہم ربنا اجعلنا منہم, وہ کہے گا مجھے گمان تھا مجھے یقین تھا کہ ایک دن آئے گا کہ مجھے حساب جو ہے میرا بدلہ ملے گا, مجھے گمان تھا. انی ظننت انی ملاق حسابیہ. فہو فی عیشت راضیہ, تو وہ رہے گا اس عیش میں اس زندگی میں جو بہت جس میں ہر طرح کی رضا ہی رضا ہے. فی جنت عالیہ, بڑی بلند باغ میں. قطوفہا دانیہ, باغ بلند ہوگا لیکن اس کے جو خوشے ہیں وہ نیچے کو جھکے ہوئے ہوں گے. کلو وشربو ہنیئن بما اسلفتم فی الایام الخالیہ, کہہ دیا جائے گا کھاؤ پیو رچتا پستا, تمہیں راس آئے یہ سب جیسے کہ تم نے اچھے اعمال کیے. ایام الخالیہ, وہ دن جو گزر چکے ان میں دنیا میں جو اچھے اعمال کیے تھے اس کے یہ ثمرات ہیں. واما من اوتی کتاب و بشمال ہی, اور وہ شخص جس کو دیا جائے گا اس کا اعمال نامہ اس کے بائیں ہاتھ میں. فیقول یا لیتنی لم اوت کتابیہ, وہ کہے گا ہائے کاش کہ مجھے یہ کتاب نامہ دیا نہ گیا ہوتا. مرا اے کاش کے مادر نہ زادے, کاش کے مجھے میری ماں نے جنا نہ ہوتا. یا لیتنی لم اوت کتابیہ ولم ادر ما حسابیہ, مجھے کبھی بتایا ہی نہ جاتا, مجھے معلوم ہی نہ ہوتا میرا حساب کیا ہے چٹھا کیا ہے. یا لیتہا کانت القاضیہ, کاش کہ وہ موت جو ہے وہ بس قصہ پاک کر دینے والی ہوتی, معدوم کر دینے والی ہوتی, اس کے بعد کوئی باسِ بعد الموت نہ ہوتا. ما اغنی عنی مالیا, میرا مال و اسباب کچھ میرے کام نہ آیا. حلق عنی سلطانیہ,
मेरा इख्तदार, मेरा दुनिया में जो गलगला था और मेरी सत्वत थी और शौकत थी, सब हलाक हो गई, ख़त्म हो गई, कोई नामो निशान न रहा। कहा जाएगा फरिश्तों से, खुदू हो फगुल्लू, पकड़ो इसे और डालो ज़रा इसके गर्दन में तौक, सुम्मल जहीम सल्लू, फिर इसे दाखिल करो जहन्नम के अंदर, सुम्म फी सिलसिलतिन ज़रोहा समून अज़रार फसलको, फिर उस जंजीर में इसको बांधो जिसका तूल है 70 गज। इन्नहू कान ला युमनु बिल्लाहिल अज़ीम, ये अल्लाह अज़ीम पर, अज़मत वाले अल्लाह पर ईमान नहीं रखता था। वला यहुद्दु अला ताआमिल मिस्कीन, और नहीं खाना खिलाने पर आमादा करता था लोगों को मिस्कीनों के, खुद तो क्या खिलाता, किसी और से भी नहीं कहता था। फलैसा लहुल यौम हाहुना हमीम, तो अब उसके लिए यहाँ कोई गर्म जोश दोस्त नहीं है, कोई बही खा नहीं है। वला ताआमुन इल्ला मिन ग़िस्लीन, नहीं जख्मों के धोवन के अलावा इसे कुछ और खाने को मिलेगा। ला याकुलुहु इल्लल खातिऊन, नहीं खाएंगे उसको मगर वही के जो खताकार थे, गुनाहगार थे। ये जो दूसरा रुकू है इस सूरह मुबारका का, सूरह वाक़िया का, ये इस एतबार से कि इसकी बड़ी गहरी मुशाबहत है सूरह वाक़िया के आखिरी आयात से। फला उस्सिमु बि, वहां क्या था, फला उस्सिमु बि मवाक़िउन नुजूम व इन्नहु लक़समुल तआलमून अज़ीम इन्नहु लक़ुरआनुन करीम। यहां सुनिए, फला उस्सिमु बिमा तुबसिरून, तो मैं कसम खाता हूं उसकी कि जो तुम देखते हो, वला तुबसिरून, और उसकी भी जो तुम नहीं देखते, सीन एंड दी अनसीन, पूरी कायनात की कसम खाता हूं। इन्नहु लक़ौलु रसूलिन करीम, ये कुरान कौल है रसूल करीम का, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान से निकल रहा है, इसलिए कौल रसूल, और जिब्राइल की तरफ से आया है तो कौल रसूल अमीन, लेकिन हकीकत में है कलाम अल्लाह का, अल्लाह का कलाम जो फिर जिब्राइल से सुना मोहम्मद ने, तो कौल जिब्राइल हुआ, और मोहम्मद की जबान मुबारक से और दहन मुबारक से अदा हुआ लोगों के लिए, यह कौल रसूल है। इन्नहु लकौल रसूल करीम वमा हुआ बिकौल शायर, या किसी शायर का कौल नहीं है, कलील मा तुमिनून, कम ही है जो तुम यकीन करते हो, वला बिकौल काहिन, ना ही ये किसी काहिन का कलाम है, कलील मा तज़क्करून, कम ही है जो तुम गौर करते हो। तंजीलुम मिन रब्बिल आलमीन, या जो कि तू वहां भी थी, इसका उतारा जाना है तमाम जहानों के रब की जानिब से। वलौ तक़व्वल अलैना बादल अकादील, और अगर ये नबी खुद कुछ कहकर हमारी तरफ मंसूब कर दें, कोई बाज कौल बाज आयात खुद कहकर, तकव वाला बाब तफाउल है, तकल्लुफ के साथ कुछ बात कहकर हमारी तरफ मंसूब कर दें, ला खजना मिनहु बिल यमीन, हमें हम पकड़ते उसको या पकड़ेंगे उसको दाहिने हाथ से, सुम्मा ला क़तअना मिनहु वतीन, फिर उसकी गर्दन काट देंगे, ये हम करेंगे इसके साथ अगर ये कोई बात गलत हमारी तरफ मंसूब करें। माअल्लाह, ये सख्ती हुजूर के लिए नहीं, उनके लिए है कि बदबख्त तुम क्या समझते हो मोहम्मद को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और हमारा क्या मामला है इनके साथ, ये ठीक ठीक वो बात तुम्हें पहुंचा रहे जो हमारा कलाम है। बिल यमीन में दोनों इम्कान थे, इनका दाहिना हाथ पकड़ते या इन्हें हम अपने दाहिने हाथ से पकड़ते और इनकी गर्दन काटते थे। फमा मिनकुम मिन अहदिन अनहु हाजिज़ीन, और फिर उस सूरत में तुम में से कोई ना होता, चाहे कोई चचा हो, कोई ताया हो, कोई और हो, जो रास्ते में आके रुकावट बन जाता, हमारी पकड़ से बचा लेता। वइन्नहु लतज़किरतुन लिल्मुत्तकीन, और यकीनन ये तो एक याद दहानी है, नसीहत है मुत्तकीन के लिए, जिनके दिलों में कुछ तक़वा है, कुछ इंसानियत अभी जिंदा है, कुछ अखलाकी हिस है, कुछ नेकी बदी की तमीज़ बाकी है, उनके लिए तज़किरा है। वइन्ना लनअलमु अन्ना मिनकुम मुकज़्ज़िबीन, और हमें खूब मालूम है कि तुम्हें वो लोग भी हैं जो झुटला रहे हैं, जो कमर कस लिए झुटलाने पर। وَإِنَّهُ لَحَسْرَةٌ عَلَى الْكَافِرِينَ, और ये फिर एक वक्त आएगा कि ये नदामत का जरिया कसम बन जाएगा काफिरों के लिए। अल-कुरान हुज्जतुन लका औ अलैक, ये कुरान या तुम्हारे हक में हुज्जत है, उसे मानो, इसको अपना इमाम बनाओ, इसके पीछे चलो, इस पर अमल करो, इसको पहुंचाओ दूसरों तक, तो ये तुम्हारे हक में गवाही देगा, शफात करेगा, और वरना तुम्हारे खिलाफ खड़ा होकर प्रोसिक्यूशन विटनेस की हैसियत से आएगा। وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينِ, और यकीनन ये कुरान जो है ये हकदार है यकीन का, यकीन करने के काबिल है। فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ, वो जो जहां पर वो खत्म हुई सूरह वाकया, तो आखिरी रुकू सूरह वाकया का और दूसरा रुकू ये सूरह हाक्का का, ये बहुत करीब है दूसरे के। तो ये तो एक ग्रुप जो है सब ग्रुप पूरा हो गया, अब चलिए सेकेंड सब ग्रुप।
इसमें यह है कि दो सूरतें आपस में पहले जोड़े की शक्ल में हैं, फिर तीसरी सूरत मुनफरिद मिजाज की आएगी। पहली सूरत सूरह मारिज, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, साल सालुम बेअज़ाबिन वाक़िअ, मांगा एक मांगने वाले ने एक अजाब जो वाकई होने वाला हो। लिल काफिरीन लैसा लहू दाफे, काफिरों के लिए वो दाफे कोई नहीं होगा उसके लिए कि दफा कर सके, हटा सके, वो तो आएगा। इसमें बड़ा इख्तलाफ है, बहुत कम लोग हैं कि जिन्होंने इसको तस्लीम किया है कि ये अजाब तलब करने वाले मोहम्मद रसूलुल्लाह है। मुझे इसका पहले भी यकीन था, जब मुझे मालूम हुआ कि खुद शाह अब्दुल कादिर देहलवी रहमतुल्लाह अलैह की राय यह है, तो फिर तो जाहिर बात है कि कोई यकीन की बात है। जिसको शुरू शुरू है अगरचे, लेकिन जिस तरीके से हुजूर को सताया जा रहा है, पागल कह रहे हैं, वो जो मैंने कई मरतबा बयान किया कि पहले तीन साल तक तो सारी प्रोसिक्यूशन जो थी वो पर्सन ऑफ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़ात मोहम्मदी पर मरकूज थी कि सारी बिस की गांठ ये है, इफ वी कैन किल हिज विल तो किसी और को कुछ कहने की जरूरत ही नहीं, दाई बैठ जाए तो बाकी तो खुद बखुद ही बैठ जाएंगे, उनकी हैसियत क्या है, असल तो दाई है। फुल थ्री इयर्स किसी को कुछ नहीं कहा उन्होंने, सिर्फ आपको ही, और वो भी प्रोसिक्यूशन भी सिर्फ वर्बल, मारपीट नहीं। पागल, मजनून, शायर, शायर, मशहूर, कज़्ज़ाब, सारे अल्फाज वो हम पढ़ते चले आ रहे हैं। जो उसका एक रद्द अमल भी तो होता है ना, आखिर मोहम्मद रसूलुल्लाह भी इंसान थे, तो उन्होंने कहा कि अब इनके ऊपर अज़ाब आना चाहिए। और इसका जो जोड़ा है वो सूरह नूह है, नबी ने कैसा अज़ाब मांगा था वो तो आगे आ जाएगा। वो अव्वल पहले रसूल हजरत नूह है और आखिरी रसूल मोहम्मद है। साल साल अज़ाब वाक़िअ लिल काफ़िरीन लैसा लहू दाफ़िअ मिन अल्लाह ज़िल मआरिज, वो अज़ाब जब आएगा तो उस अल्लाह की तरफ से आएगा जो बहुत दर्जों वाला है। तारुजुल मलाइकत व रूह इलैहि फ़ी यौमिन काना मिक़दारुहु 50 अल्फ सना, चढ़ते हैं फरिश्ते और रूह उसकी जानिब एक दिन में जिसकी मिकदार है 50,000 बरस। अब ये फिर आयात मुतशाबिहात में से हम नहीं समझ सकते, आम ख्याल ये है कि क़यामत का दिन है 50,000 बरस का, लेकिन अहले ईमान को ऐसे मालूम होगा कि बहुत ही हल्का सा, कोई बस एक दिन या उसका कुछ हिस्सा, या जैसे जितने देर में एक नमाज फर्ज अदा कर लेता है बस, इससे ज्यादा नहीं। ये तो एहसास की बात है। फसबिर सब्रन जमीला, असल ये है कांटे की बात, तो ऐ नबी आप सब्र कीजिए और बड़ी खूबसूरती के साथ सब्र कीजिए। है दूर विसाले बहर अभी तू मौजों में घबरा भी गई, फसबिर सब्रन जमीला, सब्र कीजिए। देखिए पहली सूरत क्या थी, फसबिर लहुम रब्बिक वला तकुन कसाहिबि हूत, उस मछली वाले के मानिंद ना हो जाइएगा। फसबिर सब्रन जमीला, इन्नहुम यरौनहु बईदन व नराहु करीबा, ये तो देख रहे हैं उसको दूर और हम देख रहे हैं बिल्कुल सामने, हमारे सामने, हमारी निगाहों के सामने। इसका तजर्बा भी हो जाता है आपको, मुझे तजर्बा हुआ था हवाई सफर में, फोकर चलता था आराम आराम से, 3.5-4 घंटे में आता था लाहौर से कराची, लेकिन इतनी हाइट होती थी कि आ आप ठीक देख सकते हैं कि ये अब लोधरा आ गया है, ये अब समासट्टा है और ये फलां है और ये बहावलपुर है लाइट से। मैंने सोचा कि मैं एक वक्त तीन शहर देख रहा हूँ इस वक्त, लाइट्स जो हैं लोधरा की भी मेरी निगाहों के सामने है, बहावलपुर की भी है, समासट्टा की भी। जब ट्रेन में हम सफर करते थे तो जब पहुंचते थे लोधरा तो समझते थे अभी आधे घंटे के बाद आएगा बावलपुर, फिर आधे घंटे के बाद आएगा समासट्टा, यहां बैक वक्त है। तो सारा फर्क जो कहा आइंस्टाइन ने, एवरीथिंग इज रिलेटिव, मेरे लिए वहां फासला ही नहीं है, मैं आने वाहिद में देख रहा हूं तीनों को। रेल से सफर करने वाले के लिए अभी बावलपुर मुस्तकबिल में है और उससे आगे समासट्टा और मुस्तकबिल में है। यही फर्क, यही मसला है असल में। अल्लाह ताला के लिए हर चीज आने वाहिद में मौजूद है उसके सामने। इन्नहु यरौनहु बईदन व नराहु करीबा, हमारे तो सामने है। फसबिर सबरन जमीला, इन्नहुम यरौनहु बईदन व नराहु करीबा, यौन तकूनु समाउ कल मोहल, जिस दिन के आसमान हो जाएगा जैसे कि पिघला हुआ तांबा, व तकूनुल जिबालु कल इहन, और पहाड़ ऐसे हो जाएंगे जैसे धुनकी हुई रुई या ऊन रंगी हुई।
वला यसलु हमीमुन हमीमा, कोई दोस्त किसी दूसरे दोस्त का हाल पूछेगा नहीं। युबस्सरूनहुम, सब दिखा भी दिए जाएंगे, देखो वो तुम्हारा दोस्त बड़ा बड़ा जिगरी दोस्त था, वो जा रहा है, पूछता है तुम्हें, वो तुम्हारा बाप जा रहा है, वो तुम्हारी माँ जा रही है, वो तुम्हारी जोरू जा रही है, या वो तुम्हारा शौहर जा रहा है। युबस्सरून, दिखा भी दिए जाएंगे ताकि हसरत का और इजाफा हो जाए। यबद्दुल मुजरिमु लौ यफ्तदी मिन अज़ाब यौमइज़िन बिबनीह व साहिबतिही व अखीह व फसीलतिही अल्लती तुवी व मन फिल अर्ज़ जमीअन सुम्म युंजी। उस रोज तो हर मुजरिम ये चाहेगा किसी तरीके से मुझसे इस अजाब से बचाने के लिए फिदिये में ले लिए जाए मेरे बेटे, मेरी जोरू, मेरे भाई, मेरा सारा कुनबा जो मुझे पना दिया करता था, वह मन फिर अर्द जमीन, और जो भी जमीन में थे सबको झोंक दिया जाए, सुम्मा युंजी, किसी तरह मुझे बचा लिया जाए। यह है जिसे हमारी रिवायात में कहा जाता नफसी नफसी। और यह दूसरी मरतबा फिर आया यह मामला सूरह आबस में, यौम यफिरुल मरु मिन अखीहि व उम्मिहि व अबीहि व साहिबतिहि व बनीहि लिकुल्लि इम्रिइन मिनहुम यौमइज़िन शानुन युग्नीह। एक को अपनी पड़ी होगी, कल्ला इन्नहा लज़ा, नहीं अब तो खुद ही भुगतना है, कोई तुम्हारी तरफ से फिदिया नहीं लिया जाएगा, हर एक शख्स को अपनी है। कुल्लुहुम आती है यौमल क़ियामत फ़र्दा, हर एक को आना है उस दिन क़ियामत के दिन अकेले अकेले। कल्ला इन्नहा लज़ा, नहीं अब तो ये आग ही है, तपती हुई आग, नज़ातल लिश्शवा, जो कलेजों को खींच लेगी। ये आग हमारी तरह की आग नहीं है, हम इसको अब आगे देखेंगे चलकर आखिरी पारे में। तब पले वो अलल अफ़ेदा, ये आग वो है जो दिल के ऊपर जो है जलन पैदा करेगी बराह रास्त। आजकल है ये अल्ट्रा वायलेट रेज है, फला है, ये है, वो है, उन सब के वो खाल को नहीं जलाती, अंदर जाकर उनका हीट का असर होता। कल्ला इन्नहा लज़ा नज़ातल लिश्शवा तद्ऊ मन अदबरा वतवल्ला, वो पुकारेगा हर उस शख्स को जिसने पीठ मोड़ ली थी अल्लाह के कलाम से, दीन की दावत से, नबी के इबलाग से, वतवल्ला, और पीठ मोड़ कर चल दिया था। वह जमा फ़ौआ, उसने पूरी जिंदगी लगाई थी माल जमा कर करके सेंत सेंत कर रखने की। इन्नल इंसान खुलक हलुआ, यकीनन इंसान पैदा किया गया है थुड़दिला, यानी इंसान की खिलकत में थुड़दिलापन है, इंसान की खिलकत में उजलत पसंदी है, इंसान की खिलकत में ज़ौफ है, वो जलूम है, वो जहूल है। फितरत इंसानी, इंसान का वो हिस्सा जो रूह है वो है कि जो बलंद तरीन मकाम पर है। लकद खलकना इंसान फी अहसन तक़वीम। इज़ा मस्सहु शर्रु जज़ूआ, उसकी ये हलुआ होने की मिसाल क्या है कि जब तकलीफ आती है जजा फजा करता है, चीखता चिल्लाता है। वइज़ा मस्सहुल खैरु मनूआ, को खैर मिल जाए तो समेट समेट कर रखता है कि किसी और को कोई हिस्सा ना इसमें से मिल जाए, सब अपनी तिजोरी में भर लूं। इल्लल मुसल्लीन, सिवाय उनके के जो नमाज पढ़ने वाले हैं। अब ये बिल्कुल वो आयात आ गई हैं जो हम 18वें पारे के शुरू में सूरह मोमिनीन में पढ़ चुके हैं। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरानिल अज़ीम व नफ़ानी व इय्याकुम बिल आयात वज़्ज़िकिल हकीम।